फ्रेंड्स, वेलकम टू अवर चैनल। आपके चैनल में आपका स्वागत है। आज हम छुहारे के बारे में बात करेंगे। छुहारा मीन्स ड्राई डेट्स। ड्राई डेट्स जैसा कि सर्दियों में खाना चाहिए हमारे को, उसके बहुत लाभ होते हैं और क्या क्या लाभ होते हैं वह मैं आपको बताती हूँ। ड्राई डेट्स से एक तो हमारी बॉडी बन जाती है, हमारा को पोषण मिलता है, शरीर में अभी ऊर्जा हमारे पैदा होती है। तो ड्राई डेट्स होते हैं, उनको यदि हम रात को दूध में उबाल के पीते हैं तो जो हमारे शरीर है उसमें शक्ति आ जाती है और हम मांसल बन जाते हैं, अच्छे बन जाते हैं। मतलब फैटी नहीं होते लेकिन ताकत हमारे में आ जाती है। तो पहला तो आप रोज़ उसको पी सकते हैं, सर्दी में पी सकते हैं, गर्मी में वह गर्म करता है तो गर्मी में वह ना पिए। और दूसरा, जिनको कमर दर्द रहता है, जिन बहनों को या भाइयों को जिनको भी अभी बैठने से कमर दर्द रहता है, वह लोग दो छुहारे सुबह और दो छुहारे छुहारे मतलब ड्राई डेट्स सुबह खाएं और 2 से 4 ड्राई डेट्स शाम को खाएं। इससे उनका कमर दर्द एकदम ठीक हो जाएगा और ऊपर से 1 गिलास दूध पी लें तो उनका कमर दर्द ठीक हो जाएगा। इसके अलावा यदि बच्चे लोग हैं, बिस्तर में यूरिन करते हैं, तो रात को सोने से पहले आप उनको भी छुहारे खिला सकते हैं। और यदि बच्चों को नींद नहीं आ रही है तो भी आप उनको छुहारे में सौंफ डाल के और दूध बना के उनको दे सकते हैं। छोटे बच्चों को तो उनको नींद आ जाएगी और अच्छी नींद आएगी। अच्छा, जिनको अस्थमा है और जिन बहन भाइयों को अस्थमा होता है, सांस की बीमारी होती है और वह ठीक नहीं हो रही है, तो उनको क्या करना चाहिए? उनको एक पान का पत्ता लेना चाहिए और उस पान के पत्ते में 2 छुहारे और थोड़ा सा सौंठ का पाउडर डाल के और उसको रोज़ चबाना चाहिए। और कब तक चबाना है? जब तक आप ठीक नहीं हो तब तक उसको चबा सकते हैं। इससे आपका जो सांस की बीमारी है अपने आप से ठीक होने लगेगी। आपको बहुत जल्दी ही आराम मिलने लगेगा और जब ठीक हो जाए तब आप उसको बंद कर दें। तो इस प्रकार से आप छुहारा जो ड्राई डेट्स होती है वह हमारे को शक्ति तो देती ही हैं, लेकिन शक्ति के साथ साथ वह हमारे को बहुत से फ़ायदे भी करते हैं। और जो हमारे मतलब अगर आपको सर्दी ज़ुकाम लगता है तो भी आप ड्राई डेट्स को दूध में उबाल के खाएं तो उससे सर्दी ज़ुकाम भी नहीं लगेगा, क्योंकि वह गर्म होता है, उसकी तासीर गर्म होती है। तो वह हमारे को बहुत, जिनको बार बार में सर्दी ज़ुकाम इन्फेक्शन लगता है, वह ड्राई डेट्स रोज़ रात को दूध में उबाल के खाएं। पूरी सर्दी खा सकते हैं, इससे कोई नुकसान नहीं होगा। तो थोड़ा 2 से 4 आप उबालें और खाएं तो यह आपको बहुत फ़ायदा करेगा और आपके शरीर को बनाने में भी। जो भाई वगैरह बच्चे वगैरह जो एक्सरसाइज करते हैं, बॉडी बनाते हैं, वह भी छुहारे दूध में डाल के शाम को खा सकते हैं। दूध के साथ खा सकते हैं, उसमें 1 चम्मच घी डाल के, तो उससे उनकी जो मसल्स हैं वो अच्छी बन जाती हैं और वह नेचुरल होती हैं। तो इस प्रकार आप छुहारे का भी फ़ायदा उठा सकते हैं और उसको कैसे प्रयोग करना है वह आपको यदि पसंद आया है तो, यदि आप न्यू हैं तो सब्सक्राइब करें और लाइक शेयर करें। यदि आपके कोई सवाल या सुझाव है तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखिए। तो इस प्रकार से आप फ़ायदा उठा सकते हैं और लाइक आप कमेंट बॉक्स में कोई भी अपना सवाल सुझाव मुझे ज़रूर लिख सकते हैं। थैंक यू वेरी मच।